आयरन अभी हीट हो रहा है। इससे पहले आइए आपको बताएं कि किस किस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी। ये देखो, ये डिब्बी में रखा हुआ, ये लाइटर है, इससे हीट होता है। टेम्परेचर इसका बहुत होता है। तो ये जगह पर हो जाएगा। मोबाइल कनेक्टर फिट हो चुका है। अब देखिए, चेक करके दिखाएंगे कि काम कर रहा है या नहीं। चार्जिंग सक्सेसफुल, ठीक से लग चुका है। तो आपने देखा किस प्रकार इन्होंने कनेक्टर लगाया। ये बहुत अच्छा काम करते हैं। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और इन्हीं की दुकान पर आएँ। ये बीसलपुर रामलीला रोड पर स्थित है, हनुमान मंदिर के पास। धन्यवाद।